अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसा कि आप जानते हैं कि हर संडे के संडे मैं आपको लाहौर की बर्ड्स मार्केट टोरंटो मार्केट का रेट अपडेट करता रहता हूँ। इस दफ़ा गाइस थोड़ा सा ज़रा मुझे काम था, क्योंकि मैंने वो कुर्बानी के जानवर लेने के लिए मंडी जाना था, तो इसलिए मैं सरसरी सा ही गया था। तो मैं वीडियो नहीं बना सका, कुछ मेरा मोबाइल का भी थोड़ा सा हैंग हो रहा था। लेकिन मैं आपको एज ए होल जो कि एवरेज रेट है वो मैं आपको गाइड करता जाऊँ। सिंपल भजी जो है वो 700 रुपये का पेयर जा रहा है। क्रस्टेड भजी का पेयर है 1500 रुपये का। सिंपल रेड आई का जोड़ा जा रहा था 900 रुपये का। क्रस्टेड रेड आई जा रहा था अच्छे साइज़ में 2500 रुपये का। फैलो 2000 से 2200 जा रहा था, वेरी कर रहा था अकॉर्डिंग टू इट्स मार्केट। क्रस्टेड फैलो की मार्केट थोड़ी सी अप हुई है, ये 5000 से 6000 रुपये का पेयर सेल हो रहा था। जो कि एग्जीबिशन सिंपल रेड आई है, जो सिंपल एग्जीबिशन ब्लैक आई है वो पेयर 12,000 रुपये तक जा रहा था। जो रेड आई एग्जीबिशन है वो 18 साढ़े 18,000 रुपये का पेयर था। टीसीबी टेक्सास क्लियर बॉडी गाइस, मैं आपको ये बताता चलूँ कि भजी में जो आने वाला वक्त है वो टीसीबी का है, क्योंकि टीसीबी की काफ़ी मार्केट जहाँ पर स्ट्रॉन्ग होती जा रही है, काफ़ी ज़्यादा उसमें स्ट्रेंथन हो रही है। जो सिंपल टीसीबी है उसका जो पेयर है वो जा रहा है 12,000 रुपये का। क्रस्टेड टीसीबी मार्केट में बहुत कम पीसेस थे, जिसके पास थे वो उससे मैंने बंदे पूछा, वो दे रहा था 18,000 रुपये का पेयर। लेकिन वो अभी इतना उसका अच्छा साइज़ नहीं था। ये 12,000 वाले का साइज़ अच्छा नहीं है, क्योंकि लोग इस टाइम इन पीसेस को होल्ड कर रहे हैं और इससे ब्रीड ले रहे हैं, क्योंकि आइंदा सीज़न उसका है। सिंपल जो टीसीबी है वो 12,000 रुपये का पेयर। क्रस्टेड टीसीबी 18,000 रुपये का जोड़ा। जो एग्जीबिशन टीसीबी है वो 50,000 से ऊपर का जोड़ा इस वक्त जा रहा है, लेकिन 50,000 का आपको मार्केट से अवेलेबल हो जाता है। तो अगर हम सेकंड चैनल में जाइए तो फ़िशर जो है वो उसका 1400 रुपये का जोड़ा था। उसका लुटिनो का 4,000 रुपये का पेयर था। ब्लू मास्क 2500 रुपये का जोड़ा था। अल्बिनो पर्सनाटा ब्लैक आई जो है वो 8,000 रुपये का जोड़ा था। अल्बिनो पर्सनाटा रेड आई है वो 18,000 से 20,000 रुपये का पेयर था। कॉकटेल की तरफ अगर हम आए तो कॉमन वाइट का जो कॉकटेल का पेयर था वो 3500 रुपये का था। इनो कॉकटेल का पेयर था 7500 रुपये का। जावा जा रहा था जोड़ा 1000 रुपये का। फिंच जा रही थी जोड़ा 500 रुपये का। गाइस, मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीक में आपको मैं रिकॉर्डिंग आपको ज़्यादा बेहतर गाइड कर सकूँ कि क्या क्या चीज़ें मार्केट में कैसे कैसे बर्ड्स अवेलेबल हैं। सॉरी फॉर इनकन्वीनियंस, लेकिन नेक्स्ट टाइम आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।